बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, परिवार खुश मुझे तुम क्या ही रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। रुकेगी कलम नहीं जब तक जिंदा, मैं मरूंगी तब तक नहीं कला है जिंदा। मुझे लगता है जानती सब हूँ मैं, हार या जीत की होती नहीं चिंता। मैं सुनती हूँ लोगों को ज्यादा नहीं परा, मैं जानती सबके हूँ दिल का। मेरे होते पड़ोसी अमीर जो पैसा या बातें बनाने से मिलता, लो आदत डाल में